अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो माशाल्लाह से आज अपने पास येलो रिंग नेक के ये 2 पेयर आए हुए हैं। इनकी मैं डिटेल देता चलूँ तो इसकी एज जो है तकरीबन ये 3 साल इसकी एज है इस पेयर की। नेल टेल फ्लाई एवरीथिंग आल ओके, अच्छे साइज़ के पेयर हैं ये साइज़ चेक कर सकते हैं इनके माशाल्लाह से। इसके अलावा फिर आ जाएंगे दूसरे पेयर पे। इसकी भी नेल टेल फ्लाई एवरीथिंग आल ओके है, बहुत अच्छे साइज़ के दोनों पेयर हैं, फुल बॉन्डेड पेयर हैं ये। जिस भाई को भी चाहिए वो मिल जाएंगे। मेरी लोकेशन जो है डिग रोड कैंटर कराची की है। और जिस भाई ने मेरा पेज अभी तक फॉलो नहीं किया उसको लाजमी फॉलो करें ताकि आप तक अपडेट मिलती रहे। अपना बहुत ख्याल रखें, मिलते रहेंगे हर वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।